ये है एक स्नेक क्यूब, केवल 20 रुपये का। मैं गया था अपने स्कूल प्रोजेक्ट के लिए प्रैक्टिकल पेपर लेने के लिए और वहाँ मैंने देखा ये पजल मिल रहा था स्नेक क्यूब केवल 20 रुपये का, तो मैंने इसे तुरंत से परचेज़ कर लिया। चलो देखते हैं 20 रुपये में ये कैसा मिलता है। वैसे ये ऑलरेडी खुला हुआ था, देखते हैं ये कैसा है 20 रुपये में। वैसे स्नेक क्यूब हम पहली बार यूज़ कर रहे हैं। ओह भाई काफ़ी टाइट है। वैसे 20 रुपये के हिसाब से सही है। और ये ऐसा लग रहा है कि अभी टूट जाएगा मेरे हाथ से, बहुत ही मतलब वीक जैसा लग रहा है। ये रहा मे बी 24 ब्लॉक्स का। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय।